एक दिन एक AK-47 लेकर भैंस और एक बड़ी इंसान जैसी बिल्ली मिलकर एक बड़ी सुपर बाइक चला रहे थे। रफ्तार इतनी तेज थी कि सब लोग हैरान रह गए। दोनों ने हेलमेट भी नहीं पहना था। तभी एक तेज और समझदार पुलिस वाला खरगोश ने उन्हें रोका। खरगोश ने देखा कि भैंस के पास AK-47 है और बिल्ली बिना लाइसेंस के बाइक चला रही है। खरगोश ने बिना देर किए दोनों को गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया। अब भैंस और बिल्ली जेल में बैठे सोच रहे हैं, एडवेंचर के चक्कर में पंगा ले लिया। खरगोश ने कानून का सही काम किया। इस समझदार पुलिस वाला खरगोश के लिए आप लोग सब्सक्राइब कीजिए।